नगर में हुई कुछ दिन पहले लूट का पुलिस ने किया खुलासा। 4 आरोपी गिरफ्तार। थाना न्यू आगरा के कमला नगर में कुछ दिन पहले व्यापारी ललित कुमार काठपाल के यहाँ लूट कर उनकी हत्या कर बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया था। इसके चलते वाटर बॉक्स क्षेत्र में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान पुलिस ने 4 बदमाशों को गिरफ्तार किया है। यहाँ आपको बता दें कि मुठभेड़ के कारण एक बदमाश गोली लगने के कारण गंभीर रूप से घायल हो गया। मुठभेड़ के बाद पुलिस ने लूट के 26 लाख रुपए और घटना में प्रयोग लाई जाने वाली आइटम बरामद किए हैं। अस्त्र न्यूज चैनल के पत्रकार कृष्णवीर सिंह की रिपोर्ट। 26 तारीख को थाना कमला नगर के ब्रज विहार चौकी क्षेत्र में एक व्यापारी के साथ लूट की घटना की गई थी और उसके बाद उसको गोली मार दी गई थी, जिसमें उनकी मृत्यु हो गई थी। उस संबंध में एसपी सिटी के नेतृत्व में सीओ हरिपर्वत और हमारी क्राइम ब्रांच सर्विलांस की टीम और थाना हरिपर्वत, कमला नगर, न्यू आगरा, इन सभी की टीमें हमने लगाई हुई थी। आज हमारी टीम को इस पूरी घटना का अनावरण करने में सफलता प्राप्त हुई और यहाँ इसी जगह एक अपराधी, शातिर अपराधी, जिसने इस घटना को कारित किया है, उसके साथ हमारी टीम की मुठभेड़ हुई है, जिसमें अपराधी दीपक को गोली लगी है और वो घायल हुआ है, जिसको इलाज के लिए हॉस्पिटल भेज दिया गया है। कुल टोटल 4 अभियुक्त गिरफ्तार हुए हैं जो इस घटना में शामिल थे और इनके पास से अभी तक कुल 26 लाख रुपए जो है वो बरामद किए गए हैं। जो घटना में शामिल मोटरसाइकिल थी वो दोनों मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई है। जिस वेपन से मृतक की गोली मारकर हत्या की गई थी वो भी मुठभेड़ के दौरान इस अभियुक्त से बरामद की गई है। शेष विधिक प्रक्रिया चल रही है।